निशान बन रहा है। इसका सॉल्यूशन बताता हूँ। बैक करेंगे, सेटिंग्स खोलेंगे और सर्च करेंगे म्यूट ऑल साउंड। म्यूट ऑल साउंड आ जाएगा, यहाँ पर क्लिक करेंगे और ये आपको ऑप्शन दिख रहा है म्यूट ऑल साउंड का, ये ऑन है, इसे ऑफ कर देंगे। आप देख सकते हैं हमारा वॉल्यूम बढ़ना चालू हो गया और निशान भी चला गया है। अब कोई से भी साउंड बजा के देखते हैं। देख सकते हैं हमारी आवाज़ वापस आ रही है।